साउंड इफेक्ट एक ऐसा इफेक्ट जिसे वीडियो में नहीं डाला तो वीडियो कुछ ऐसा दिखेगा। अगर होगा तो वीडियो ऐसा दिखेगा। साउंड इफेक्ट कितना इम्पोर्टेंट है ये तुम अब समझ गए होगे, लेकिन तुम ये नहीं समझे कि साउंड इफेक्ट कब, कहाँ, कैसे लगाना है। आपको सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है, एक तो प्रीमियर प्रो, दूसरा दिमाग। सॉफ्टवेयर कौन सा भी हो, हमें सिर्फ दिमाग चलाना है। देखो इस वीडियो में मैं एडोबी प्रीमियर प्रो का यूज़ करने वाला हूँ। आप अलग सॉफ्टवेयर में करना चाहते तो कर सकते हैं, लेकिन सेम प्रोसेस जो मैं सिखाने वाला हूँ। तो अब बारी है ओपन योर वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर, हाउ टू एडिट। यही मेन है, यही हमें चाहिए, यही है हमारा हथियार। देखो आपके पास ढेर सारे साउंड इफेक्ट चाहिए, जैसे वीडियो जूम हो रहा है तो ये वाली साउंड इफेक्ट। वीडियो और साउंड इफेक्ट को मिक्स किया जाए तो वीडियो कुछ ऐसा दिखेगा, और वीडियो से साउंड इफेक्ट हटाया जाए तो वीडियो कुछ खास नहीं दिखेगा। जैसे इस सीन को देखो, साउंड इफेक्ट है इसलिए सिनेमैटिक प्रोफेशनल फीलिंग आ रही है, और साउंड इफेक्ट हटाया जाए तो क्लिप ना प्रोफेशनल ना सिनेमैटिक, बस एक सीधा साधा बोरिंग वीडियो लग रहा है। बस प्रीमियर प्रो में उसे सूट होने वाला इफेक्ट लगाना है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं ये क्लिप लेता हूँ, इसमें जूमिंग ज्यादा है और मेरे हिसाब से इसमें ये वाली साउंड इफेक्ट सूट होगी। अब मैं प्रीमियर में इस इफेक्ट को उस जगह लगाऊंगा जहां वीडियो जूम हो रहा है। यही मुझे बताना था इस पूरे वीडियो में। फिर रिजल्ट क्या मिलता है, और बिना साउंड इफेक्ट का वीडियो आपको कौन सा पसंद आया, साउंड इफेक्ट वाला? तो इस वीडियो में बस इतना ही, और हाँ अगली बार बिना साउंड इफेक्ट का वीडियो मत डालना, नहीं तो वीडियो और व्यूअर्स दोनों का भी